गाइस वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। जैसे मैं बता दूं गाइस कि आज का जो ये ब्लॉग हो रहा है ना, वो कुछ हो रहा है घर पे। तो बता दूं कि ये तो प्रॉब्लम हो गया है मेरा ब्लैक पैंथर में। आई मीन जो है ना ब्लैक पैंथर का थोड़ा साउंड अजीब हो गया, मतलब थोड़ा अलग ही लेवल का साउंड आ रहा है उसमें। मैंने कोई एग्जॉस्ट नहीं लगाया बट साउंड उसका बहुत ही अलग हो गया है। तो आज हम जाएंगे, सर्विसिंग करेंगे और देखो ले जा रहे डीलर में, दिखाते हैं क्या सीन है वहाँ पे। मतलब आप लोग चेक करेंगे कि साउंड क्यों आ रहा है या फिर कुछ चेंज वेंज करना पड़ेगा, तो क्या सीन होता है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो चलिए देखते हैं ब्लैक पैंथर अभी कैसा साउंड करता है। तो वीडियो में बने रहिए। ये देखिए यहाँ पे लगा हुआ है, क्या है यार इसका साउंड पूरा अजीब हो गया है। काफ़ी दिनों से चलाया नहीं है तो इसीलिए अजीब हो गया है कि क्या हो गया कुछ पता नहीं। ले जाएंगे डीलर में, चलिए कॉल स्टार्ट करते हैं। ये देखो रे गाइस कैसा अजीब हो गया साउंड। ये सुन रहे साउंड, एकदम अजीब हो गया साउंड। पता नहीं क्या हो गया मेरे ब्लैक पैंथर को। और काफ़ी दिनों से चलाया नहीं ना तो इसलिए अजीब हो गया साउंड। वैसा कुछ सीन हुआ है कि पता नहीं क्या हुआ है यार, बहुत अफसोस लग रहा है इस साउंड को। तो इसलिए तो रात में मिलते हैं आप लोग ब्लॉग में, वीडियो में बने रहिएगा। तो गाइस आ चुके हैं घर। तो बता दो गाइस कि जो डीलर में गया था तो उसने बोला कि इसमें हो तो टेंशनर चेंज करना पड़ेगा। टेंशनर कुछ होता है उसको तो पता नहीं हमें क्या होता है। तो जानते हैं कुछ बनाने जाओ कुछ बिगड़ जाता है यार, बाइक में यही प्रॉब्लम है। तो फाइनली मैंने क्या किया, उसको मतलब उसको बोला मैं टेंशनर तो 1 महीना पहले मैंने चेंज किया था, टेंशनर और टाइमिंग चेंज। तो बोलता है कि नहीं इससे नहीं होगा, फिर चेंज कराना पड़ेगा। तो इससे फिर दिक्कत हो गया तो मैंने डीलर से छोड़ दिया। फिर बाहर आकर मैंने चेक कराया तो उसने बोला कि टेंशनर तो चेक कर लिया, वो तो सही है, टेंशनर तो सही था। तो फिर अब क्या हुआ, तब उसने बोला कि मोबिल नहीं है तो ये ख़राब है तो वो ख़राब है। एक्चुअली में क्या होता है ना, बाइक रखे रखे थोड़ा प्रॉब्लम होने लगता है। अगर नहीं चलाने से ये दिक्कत है, चलाने से भी दिक्कत है, पर क्या करिएगा गाइस, बाइक चलाइएगा तो सर्विसिंग तो करना पड़ेगा, उसका तो कोई उपाय नहीं है। तो गाइस जाके देखिए हमने कुछ सामान लेकर आया है। मोबिल फिल्टर, ये मोबिल है, देखिए क्रिस्टल का मोबिल है। और ये उसका पीछे का लाइट में थोड़ा प्रॉब्लम था, मैं तो स्विच लेके आया है। और ये रबर है उसमें का, देखिए ब्रेक का थोड़ा ब्रेक कम हो गया था ना, ब्रेक शूज थोड़ा ख़राब हो गया था हमको लग रहा है, तो इसीलिए भी चेंज करा देगा। देखिए तो लग रहा है आज तो बाइक में खर्चा बैठेगा पूरा जम के, क्योंकि काफ़ी दिनों से बंद था। तो ऐसे कुछ सोचना ही चाहिए, जैसे एक्चुअली में बाइक है ना, बाइक को मेंटेन रखना चाहिए। तो बहुत थक गया यार, इधर गर्मी बहुत भयंकर है यार, तिनसुकिया में बहुत भयंकर गर्मी है। तो जाते थोड़ा रेस्ट करते हैं, तो बाद में जाएंगे बाइक में बनाने। तो वीडियो में बने रहिएगा। तो गाइस ब्लैक पैंथर को बना कर लेकर आ गए हैं। देखिए कैसा हो गया। हाँ तो आज पूरा ऐसा लगा मैकेनिक से ज़्यादा मेहनत तो हमने कर दिया भाई ये में 4 घंटा 5 घंटा लग गया बनाने से। देखिए बाइक का हालत देखिए क्या मस्त लग रहा है, एकदम नया लग रहा है। तो धुला उला देगा और चमक जाएगा पूरा एकदम। गाइस बाइक में तो सब कुछ बन गया है पर वो साउंड नहीं बना यार, क्या बोले यार, इस साउंड का चलते ना बहुत परेशान हो गया है। अगर कोई मैकेनिक देख रहा है, कोई भी हमारा सब्सक्राइबर मैकेनिक है, तो प्लीज़ ये साउंड अगर आप लोगों को पता है कैसे ठीक होगा तो हमें कमेंट में बताएं। अगर हो सके तो मैं वहाँ पे आकर ठीक कराऊंगा, फिर वो भी नहीं हो सकेगा तो मैं आके आप एक से मिल के सजेस्ट करूँगा क्या सही है। मैं साउंड से फिर सुनाता हूँ आप लोगों को, देखिएगा ये साउंड सुनिए। कहाँ से यहाँ से साउंड निकल रहा है कि यहाँ से निकल रहा है, कुछ पता ही नहीं चल रहा है यार। पूरा हम परेशान हो गया ये साउंड को लेकर यार, क्या है बोलना। गाइस मन तो कर रहा है ना कि हीरो कंपनी वाले को ना एकदम इतना ख़राब से दूँ ना, एकदम ख़राब से गाली दूँ ना, क्या बोलो यार। ऐसा साउंड आ रहा है ना, वो लोग भी नहीं बना पा रहा है, बोल रहा है कि ये चेंज करो वो चेंज करो, बल्कि हम वो चेंज करा लिया है फिर भी। तो क्या बोलेगा इस, मतलब हीरो कंपनी वाला कोई मतलब उपाय नहीं निकाल रहा है। तो ये साउंड अगर कोई भी अगर किसी को भी पता चल रहा है यार, फटाफट बताओ कैसे इसको सॉल्व करें यार। उनको तो एकदम देखा नहीं जा रहा है। आई मीन सुनते हैं मेरा दिमाग एकदम ख़राब हो जाता है, क्योंकि भाई जो गाड़ी अपने मेहनत से खरीदते हैं ना, उसको थोड़ा सा मेंटेनेंस अगर ख़राब हो जाता है ना तो फिर बहुत अफसोस लगता है। तो आप लोगों को पता ही होगा जिसका अपना अपना खुद का गाड़ी होगा तो भाई जानते होंगे कि खुद का बाइक कितना अपनी सेफ्टी से रखता है। तो छोड़िए गाइस, तो
आप लोग सब बताइए, इस वीडियो को शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए, बताइए कि कुछ हो सके तो मैं करूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।